चलिए कुछ साउंड इफेक्ट सुनाता हूँ, उसके बाद फिर हम अगले आर्टिस्ट को आपके बीच बुलाएंगे। आइए कुछ साउंड इफेक्ट। जब आप घर पर बैठे हो, आसमान से कोई हवाई जहाज गुजरे तो कैसे आवाज करेगी, जब हेलीकॉप्टर चले तो कैसे आवाज करेगी। बस बस बस। थैंक यू सो मच। आप लोगों ने फिर से बता दूं, आप मुझे सोशल मीडिया पर कॉमेडियन राज सोनी नाम से मेरे वीडियोस देख सकते हैं। आइए, जब कोई हवाई जहाज आसमान से गुजरे तो आवाज कैसे करेगा, पसंद आए तो तालियों से बताइएगा। आवाज बढ़िया है। देखिए, जब कोई फाइटर प्लेन गुजरे तो आवाज कैसे करेगी, जब कोई फाइटर प्लेन गुजरता है तो जब कोई गोली चले, बम फटे वॉर के दौरान। थैंक यू सो मच बच्चा पार्टी। अगर इको कम कर दे, अगर बच्चों के लिए हमारा मोटू होता तो कहता, ओहो हो बड़े भैया, खाली पेट दिमाग की पत्ती नहीं जलती, समोसे। अरे छोटे छोटे बच्चे, ये तो कमाल है। अच्छा देखिए, जब गोलियां चले, बम फटे तो आवाज कैसे होगी। जब कोई हेलीकॉप्टर चले तो आवाज कैसे होगी। हेलीकॉप्टर पे जब कोई नेता आते हैं हमारे यहाँ आते हुए, सामने से निकल जाए तो आवाज कैसे करती है। जब कोई स्पोर्ट कार चले तो आवाज कैसे होगी। स्पोर्ट कार यहां से गुजरे, जब कोई हेलीकॉप्टर आपके सामने से निकले तो आवाज कैसे करेगा। थैंक यू सो मच। और देखिए, जब कोई ट्रेन पूर्णिया जंक्शन से खुले तो आवाज कैसे होगी। जब स्पीड पकड़ेगी तो कैसे आवाज होगी। ये कोयले वाली ट्रेन है, यहां से खुलेगी तो आवाज कैसे होगी।